I joined Akash in 9th standard. So I joined early, I gave Anthony an 8th standard. Pretty much a game-changing moment for me. Now I'm competing all across India. Hello dear students, I, Akash Mehta at Akash Byju's, welcome you all in this session where we would be studying about the Lorentz forces and cyclotron. Hopefully your preparations are going very well, right? Good evening Sampuran. Hi Harshvardhan. Aasha hai ki aapki taiyariyan khoob acche se chal rahi hongi. Okay. Hi Anmol, hello Ria. So, on the screen, you can see the faces which are actually the stories of success and at the same time, they are the stories of hard work also. So, एक चीज आपके लिए कि आपके फेसेस भी जैसे ये फेसेस आज आपको मोटिवेट कर रहे हैं, हो सकता है कल को आपके फेसेस, आपके शाइनिंग फेसेस यहाँ पे आपके हार्डवर्क के थ्रू यहाँ पे कल और बच्चों को मोटिवेट करें. हेलो तनु, हेलो रिया. सो And at the same time, this success story, you can see on your screen, 27 students out of top 50 are from the Akash Byju's classroom programs. That means every second student in the top 50 has been from the Akash Byju's classroom or other programs. So, ये एक सर्टिफाई करता है कि कितनी हद तक इस हार्डवर्क को, आपके हार्डवर्क को सक्सेस में कन्वर्ट करने के लिए वी आर डेडिकेटेड एट आकाश प्लस बायजूस. सो फॉर दैट what can be other than Anthe a bigger opportunity. Aapko 100% scholarships available hain is opportunity ke through for Akash classroom, Akash Byju's classroom programs. So student, by this Anthe exam, at the same time there is an opportunity for you jiske through aap NASA tak visit kar sakte hain. Top 5 student, if you be among the toppers, you can be on all paid trip to NASA. Won't that be wonderful, right? हेलो कौस्तुभ, हाय पलक. ओके, तो एंथे के लिए आप ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं. आप अपने हिसाब से ऑनलाइन ऑफलाइन किस मोड में एग्जाम देना चाहते हैं, आप स्लॉट भी अपने हिसाब से अपने टाइमिंग के हिसाब से चूज कर सकते हैं. एंड द रजिस्ट्रेशन इज टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट. सो एंड फॉर यूर 12th पास फ्रेंड्स एंड नियर एंड डियर वंस, इट इज ऑल्सो अनदर चांस, अनदर एग्जाम बाय विच सिटिंग एट होम फॉर 35 मिनट्स टेस्ट ड्यूरेशन, they can win up to 50% scholarship at Akash Byju's classroom programs. So, unke saath bhi share kijiye ye knowledge. Okay, so here we have our dedicated team, which is truly dedicated to have you achieve your successful goal in this NEET exam. You can see the classroom schedules for 12th class and 11th class. So, don't forget to subscribe, like, put your comments, and do share with your all friends. ओके स्टूडेंट, तो होपफुली आपकी तैयारी खूब अच्छे से चल रही होगी. एंड टुडे वी आर एट द टॉपिक ऑफ लॉरेंट्स फोर्स एंड साइक्लोट्रॉन. तो लॉरेंट्स फोर्स, व्हाट इज दैट, व्हाट इज लॉरेंट्स फोर्स, व्हाई सच काइंड ऑफ अ नेम टू अ फोर्स. तो हमने ऑलरेडी ये देख चुके हैं कि एक पार्टिकल जब इलेक्ट्रिक फील्ड में होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव करता है, तो उसके ऊपर एक फोर्स लगती है ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड, विच इज गिवन बाय नथिंग बट क्यू ई वैक्टर. एंड अ पार्टिकल वेन इट इज मूविंग इन मैग्नेटिक फील्ड, in that magnetic field it is also a charged particle, it is also experiencing a force given by q v cross b. V cross b, that is the cross product of velocity vector of the particle and magnetic field available in the space. Ab agar ek particle ko ek aise region mein rakha jaye jahan pe electric field aur magnetic field dono ek sath present ho, that means if a particle, a charged particle is subjected to a region with electromagnetic field, us electromagnetic field mein both electric field and magnetic field would have their forces acting on the particle, aur in do forces ki wajah se net force kya hai us particle ke upar, wo net force kya experience kar raha hai wo particle, उसकी वैल्यू हमें लॉरेंट्स फोर्स से पता चलती है. तो हेनरिक लॉरेंट्स, हु वाज अ नोबेल लॉरिएट एंड अ डच फिजिसिस्ट, उनके थ्रू ये थ्योरी आती है. और इस थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड
दैट इज एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड. इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में अगर हम एक पार्टिकल को सब्जेक्ट करते हैं, देन द इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल एक्सपीरियंसेस अ फोर्स ड्यू टू बोथ द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड. ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड द फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय द पार्टिकल इज क्यू ई वैक्टर, वाइल ड्यू टू द मैग्नेटिक फील्ड द फोर्स एक्सपीरियंस्ड इज क्यू वी क्रॉस बी. अब अगर इन दोनों फील्ड को मैं पार्टिकल के ऊपर एक साथ लगा दूं, तो कौन सी फोर्स एक्सपीरियंस करेगा वो पार्टिकल? दैट वुड बी द सम, द नेट सम, द वेक्टर सम ऑफ दीज टू इंडिविजुअल फोर्सेस, एंड इट इज रिटन एज क्यू ई वेक्टर प्लस क्यू वी क्रॉस बी. इन दोनों फोर्सेस का, दैट इज क्यू ई वेक्टर, एफ ई वेक्टर और अदरवाइज, एंड क्यू वी क्रॉस बी, दैट इज द मैग्नेटिक फील्ड फोर्स ऑन द पार्टिकल, इन दोनों फोर्सेस का वेक्टर सम, इट गिव्स अस द लॉरेंट्स फोर्स, नेट लॉरेंट्स फोर्स एक्सपीरियंस बाय द पार्टिकल, राइट? इट इज ऑल्सो कॉल्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स. तो यहां तक किसी को कोई डाउट? शुड वी मूव फॉरवर्ड? ओके. एंड एट द सेम टाइम, जस्ट टू रिमाइंड यू अगेन, सो सपोज इफ देयर इज अ वेक्टर सी गिवन बाय वेक्टर ए क्रॉस वेक्टर बी, देन टू नो द डायरेक्शन ऑफ वेक्टर सी वी कैन ऑल्सो यूज राइट हैंड पाम रूल. What is right hand palm rule? Right hand palm rule suggests that if you point your thumb in the direction of vector A, thumb of your right hand in the direction of vector A, and if you open the fingers of your right hand in the direction of vector B, thumb in the direction of vector A, opening fingers in the direction of vector B, then the direction of open palm, the direction perpendicular to the open palm, it gives the direction of vector C, okay? Just remind, just keep it in your mind, because ये जो knowledge है direction of vector C की, ये हमें आगे जाके काम आने वाली है, to know the direction of magnetic field force on the particle. अब उस direction को आप right hand thumb rule से भी दे सकते हैं, right hand palm rule से भी दे सकते हैं, that is up to you, whichever way you feel comfortable, okay? Harshvardhan, okay, I'll read again. If there is a vector C which is given by vector A cross vector B, then for direction of vector C, we can use right-hand palm rule. Okay, with that, if vector A is directed, if we direct our thumb in the direction of vector A, and we direct the fingers of right hand in the direction of vector B, then the direction representing the perpendicular towards the, from the open side of the palm, that direction gives the direction of vector C. That is the right hand palm rule. Sure? So, ये हमें पता चल गया कि एक इलेक्ट्रॉन को जब हम इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के कंबाइंड इफेक्ट में सब्जेक्ट करेंगे, देन इट वुड एक्सपीरियंस लॉरेंट्स फोर्स. अब हम इस लॉरेंट्स फोर्स को कुछ प्रॉपर पर्टिकुलर सेटिंग्स में स्टडी करेंगे. सो फर्स्ट इज व्हाट वुड हैपन विद द पार्टिकल व्हेन इट इज सब्जेक्टेड इनटू अ रीजन विद इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड बीइंग पैरेलल टू ईच अदर. सो देन इफ देयर इज अ रीजन वेयर इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड बोथ आर parallel to each other, and a particle is left in this region at rest, तो इस particle के ऊपर जो electric force लगेगी electric field की वजह से, that would be QE, simply in the direction of electric field if charge is positive, और magnetic field की वजह से force जो लगती उसकी value क्या होती? That would have been QV cross B. अब एक चीज समझिए, initial moment पे velocity है zero, particle है rest पे, तो इससे क्या होगा? इससे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो लगने वाली फोर्स है दैट वुड बी जीरो. अच्छा, सही बात है, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड से लगने वाली फोर्स दैट डज नॉट डिपेंड अपॉन द वेलोसिटी. तो अगर ऐसी बात है तो इसकी वजह से जो एक्सेलरेशन आएगी वो एक्सेलरेशन एक वेलोसिटी कॉज करेगी पार्टिकल में, दैट वेलोसिटी वुड बी जनरेटेड अलॉन्ग द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड और अलॉन्ग द डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड. और हमें पता है कि एक्सेलरेशन जो आई है that is in the direction of x-axis, so velocity also would be in the direction of x-axis. अच्छा, electric field ने एक velocity create कर दी in the direction of x-axis, लेकिन magnetic field ने तो कुछ velocity create की नहीं थी शुरू, वो कर भी नहीं सकता, कुछ force भी नहीं लगा रहा था शुरू में.
अब जो आपने वेलोसिटी क्रिएट कर दी है पार्टिकल के साथ ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड, दैट इज ऑल्सो अलॉन्ग एक्स एक्सिस, व्हाइल द पार्टिकल इज इन मैग्नेटिक फील्ड विच इज ऑल्सो अलॉन्ग एक्स एक्सिस. तो मैग्नेटिक फील्ड भी एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है, पार्टिकल की वेलोसिटी भी एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है. इवन इफ पार्टिकल इज हैविंग द वेलोसिटी नाउ, इवन देन मैग्नेटिक फील्ड फोर्स वुड बी इक्वल टू जीरो. क्यों? क्योंकि वी क्रॉस बी वुड स्टिल बी जीरो. Cross product would still be zero as V and B vector they are parallel to each other. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक particle को ऐसे एक region में rest पे छोड़ा जाता है जहाँ पे electric field and magnetic field they are parallel to each other, in that case particle would keep on going undeviated along a line with its motion being accelerated with its speed increasing with time. Okay, so मैग्नेटिक फील्ड फोर्स वुड ऑलवेज बी जीरो, इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स वुड बी क्यू ई, एंड द पार्टिकल वुड मूव ऑन अ स्ट्रेट लाइन विद एन एक्सेलरेटेड मोशन. सो दैट वॉज द केस व्हेन द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल वॉज जीरो इनिशियली. नाउ वट वुड हैपन अगर हम पार्टिकल को एक वेलोसिटी देते जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल ही होती, इनिशियल ही पार्टिकल वेलोसिटी के साथ है. तो यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड वुड स्टिल ट्राई टू एक्सेलरेट द पार्टिकल अलोंग एक्स एक्सिस, और पार्टिकल की वेलोसिटी इवन इफ इट इज एक्सेलरेटेड इट इज पैरेलल टू मैग्नेटिक फील्ड. तो इसका मतलब क्या हुआ कि मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो पार्टिकल के ऊपर फोर्स लगने वाली है दैट वुड बी जीरो. ओके, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो पार्टिकल के ऊपर फोर्स लगेगी दैट वुड स्टिल बी जीरो. मैग्नेटिक फील्ड अभी भी पार्टिकल को एक्सेलरेटेड ही रखेगा. तो इवन इफ द पार्टिकल हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड इनटू द रीजन विद द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड पैरेलल टू ईच अदर विद द वेलोसिटी पैरेलल टू बोथ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड, द पार्टिकल वुड स्टिल कंटिन्यू टू मूव अलोंग द सेम लाइन विद इट्स वेलोसिटी बीइंग एक्सेलरेटेड. राइट, नाउ that was the case when electric field and magnetic field were parallel to each other and particle was also given the velocity parallel to both of electric and magnetic field. In this case the particle was going on straight line with accelerated motion. But what if electric field and magnetic field are still parallel but particle is given a velocity perpendicular to both of them? So in that case, if you remember, अगर हम पार्टिकल को एक वेलोसिटी देते थे मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर, तो उस केस में पार्टिकल सर्कुलर मोशन करता था, ये हमें याद है. यहां पे वेलोसिटी हमने पार्टिकल को दी विच वुड कॉज टू मूव इट इन सर्कुलर मोशन बिकॉज दिस वेलोसिटी इज परपेंडिकुलर टू द मैग्नेटिक फील्ड. लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो स्टिल एक वेलोसिटी जनरेट करेगा, वो स्टिल एक स्पीड का कंपोनेंट, वेलोसिटी का कंपोनेंट ऐड करेगा, एंड दैट कंपोनेंट वुड बी एडेड अलोंग द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, डेफिनेटली अज्यूमिंग द पार्टिकल इज पॉजिटिवली चार्ज्ड. राइट, अब होगा ये कि मैग्नेटिक फील्ड एक सर्कुलर मोशन करवा रहा है पार्टिकल से, श्योर, बट द इलेक्ट्रिक फील्ड इज आस्किंग द पार्टिकल टू मूव अलोंग द एक्सिस विद एक्सेलरेटेड स्पीड. सो होगा ये के पार्टिकल सर्कुलर मोशन भी करना चाहेगा और आगे भी जाना चाहेगा विद एन एक्सेलरेटेड मोशन. तो पार्टिकल वुड डू अ हेलिकल पाथ, पार्टिकल वुड डू अ हेलिकल पाथ विद इट्स पिच कंटीन्यूअसली इंक्रीजिंग. सो हियर एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर कि एक्सेलरेटेड पार्टिकल का मोशन होगा अलोंग द एक्स एक्सिस, तो वेलोसिटी भी आएगी अलोंग द एक्स एक्सिस बीइंग द एक्सिस अलोंग इलेक्ट्रिक फील्ड. लेकिन क्योंकि अब वेलोसिटी का कंपोनेंट एक ऐसा भी है कि मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है वो कंपोनेंट, उस कंपोनेंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी एक फोर्स लगाएगा, और दिस फोर्स एज दिस फोर्स इज परपेंडिकुलर टू द परपेंडिकुलर कंपोनेंट ऑफ द वेलोसिटी, तो उस फोर्स की वजह से पार्टिकल सर्कुलर मोशन करेगा. लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड के फोर्स की वजह से पार्टिकल फर्दर मूव करना चाहेगा, एंड इट वुड एंड अप मूविंग इन अ हेलिकल पाथ विद कॉन्टिन्यूसली इंक्रीजिंग पिच. तो अगर आप देखोगे यहां पे तो पिच इज कॉन्टिन्यूसली इंक्रीजिंग व्हाइल द पाथ इज हेलिकल. राइट, कोई डाउट यहां तक? प्रतीक्षा, हर्षवर्धन, हसन, एनी डाउट विद यू? शुड वी मूव अहेड?
ओके सो अगेन द पार्टिकल वुड मूव इन अ हेलिकल पाथ व्हाइल द पिच वुड कीप ऑन कंटीन्यूअसली इंक्रीजिंग राइट सो दैट वॉज द केस व्हेन वेलोसिटी वॉज गिवन परपेंडिकुलर टू इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड वॉट वुड बी द केस इफ वेलोसिटी वॉज गिवन इन सच अ वे दैट इट इज एट सम एंगल टू इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड इन दैट केस अब होगा ये कि जो वेलोसिटी आपने दी है वी नॉट एट सम एंगल थीटा उस वेलोसिटी के अगेन दो कंपोनेंट हो जाएंगे वन इज वी नॉट साइन थीटा अदर वुड बी वी नॉट कॉस थीटा वी नॉट कॉस थीटा कंपोनेंट की वजह से पार्टिकल एक्स एक्सिस के अलोंग मूव करना चाहता है और इस कंपोनेंट की एक्सेलरेशन भी होगी किसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स एक्सिस के अलोंग एक एक्सेलरेशन जनरेट करेगा उस एक्सेलरेशन की वेलोसिटी उस एक्सेलरेशन की वजह से अलोंग द एक्स एक्सिस द वेलोसिटी कंपोनेंट वुड ट्राई टू इंक्रीज अब जो दूसरा कंपोनेंट है वेलोसिटी का दैट इज वी नॉट साइन थीटा As that component is again perpendicular to the magnetic field, because of that component, the particle would tend to move in a circular motion, right? तो इस component की वजह से particle circular motion में move करना चाहेगा, लेकिन v not cos theta component की वजह से particle would still try to move along the x-axis with continuously increasing magnitude of the component of velocity along x-axis. तो अगेन what वुड हैपन द पार्टिकल वुड फॉलो अ सर्कुलर मोशन ड्यू टू द मैग्नेटिक फील्ड फोर्स एंड इट वुड फॉलो हेलिकल पाथ विद कॉन्टिन्यूसली इंक्रीजिंग पिच ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स इज दैट क्लियर राइट Okay, so as we said that particle would follow a helical path with increasing pitch. So now that was the case of setting where electric field and magnetic field they are parallel to each other. What would happen if there is a case when electric field and magnetic field they are perpendicular to each other? Now mind that if electric field and magnetic field they are perpendicular to each other, in that case the particle might have somewhat complicated motion. तो इस केस में होगा ये कि हम सिर्फ एक पर्टिकुलर केस की ही बात करेंगे इस सेटिंग में विद अ वेलोसिटी बीइंग परपेंडिकुलर टू बोथ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड क्योंकि हमें इस सेटअप का एक प्रैक्टिकल यूज देखना है तो सिर्फ इस केस की ही बात करेंगे जहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर एंड एट द सेम टाइम वी आर गिविंग द पार्टिकल अ वेलोसिटी विच इज परपेंडिकुलर टू बोथ इलेक्ट्रिक एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड सो इन अ वे we are saying that magnetic field electric field as well as velocity they are mutually perpendicular to each other three perpendicular vectors sure so here if you see electric field ki wajah se charged particle pe electric field ki direction mein ek force lagegi which is shown here with that arrow pointing downwards aur velocity which is perpendicular to the magnetic field with the form qv cross b the magnetic field force would be directed upwards now if you remember the formula that c equal to a cross b agar ab wo yaad hai aapko to if you point out your thumb in the direction of velocity point out the thumb of your right hand in the direction of velocity and open the fingers in the direction of magnetic field here which is into the direction of screen तो अगर आप वेलोसिटी के डायरेक्शन में अपना राइट हैंड थंब पॉइंट करेंगे और मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में अपने राइट हैंड की फिंगर्स को ओपन करेंगे तो आपका पाम का डायरेक्शन वुड गो अलोंग द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड फोर्स तो अगर आप ये सब करके देखें तो यू वुड गेट टू नो कि मैग्नेटिक फील्ड फोर्स वुड बी पॉइंटिंग इन अपवर्ड डायरेक्शन दिस इज ऑल अज्यूमिंग द चार्ज क्यू इज पॉजिटिव ओके तो अगर आप इस डायग्राम में देखो अब इस फिगर के अकॉर्डिंग मैग्नेटिक फील्ड फोर्स वेक्टर एंड इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स वेक्टर दे वुड बी पॉइंटिंग आउट इन द ऑपोजिट डायरेक्शन तो इसका मतलब ये हुआ कि इन दो फोर्स वेक्टर में से जो फोर्स वेक्टर ज्यादा मैग्नीट्यूड का होगा उस फोर्स वेक्टर की डायरेक्शन में पार्टिकल डेविएट हो जाएगा सो इफ F electric force is greater than
FM, then the particle would be deviated towards electric field vector. And in that case, velocity would be less than E by B, where E is the magnitude of the electric field and B is the magnitude of the magnetic field. So particle kidhar ko deviate hoga? Particle would be deviated towards the vector direction of electric field, towards the downward direction. And at the same time, agar particle ki velocity, kuch is tarah se adjust ki jati, ki magnetic field force ka vector zyada magnitude ka hota than electric field force vector, the particle would have deviated in the upward direction. And in that case, velocity would have been greater than E by B, where E is again the magnitude of electric field and B is the magnitude of magnetic field. तो अब हमें ये समझ में आया कि velocity की value के according, either velocity is less than E by B or velocity is greater than E by B, we can decide to which direction the particle would be deviating from its motion. But what if in a particular case velocity is equal to E by B? If velocity is equal to E by B, then in that case, Fe and Fm, they would be of equal magnitude and the particle would experience a net zero force. Net zero force ka matlab, particle would go along its motion undeviated, right? The particle would go along its motion undeviated without any deflection along a straight line, as the Lorentz force acting on the particle has become equal to zero. यहाँ पे हमने एक concept समझा कि velocity की value के according, whether it is less than E by B, greater than E by B or equal to E by B, in the case where electric field and magnetic field, they are perpendicular to each other, in this case, the particle can be made to deflect towards the magnetic field vector force, towards the electric field vector force, or it can be made to move in a straight line. अब इस concept का use, इस theory का use, हम एक device के designing में करते हैं, which is called velocity selector. Now, what is the velocity selector? अगर suppose कीजिए, मेरे पास बहुत सारे charged particles हैं, which have been accelerated, और मुझे उन charged particles में से किसी particular velocity के charged particles को segregate करना है, तो मैं उस charged particles की beam को एक ऐसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रीजन में से पास करूंगा जहां पे E और B, इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नीट्यूड एंड मैग्नेटिक फील्ड मैग्नीट्यूड वुड बी सेट इन सच अ वे दैट V इज इक्वल टू E बाय B, मतलब कि जिस वेलोसिटी के पार्टिकल मुझे सेग्रीगेट करने हैं उनकी वेलोसिटी के अकॉर्डिंग मैं अपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर के मैग्नीट्यूड डिसाइड करूंगा एंड दे वुड बी प्लेस्ड परपेंडिकुलर टू ईच अदर एज वेल एज परपेंडिकुलर टू द वेलोसिटी ऑफ द चार्ज पार्टिकल्स बी. अब होगा ये कि जिन पार्टिकल्स की वेलोसिटी वी रिक्वायर्ड के इक्वल रहेगी वो पार्टिकल गिवन अलाउड पाथ पे आगे चलते रहेंगे और जिन पार्टिकल की वेलोसिटी इधर इफ इट इज ग्रेटर देन वी और लेस देन वी required, वो पार्टिकल अपने पाथ से deviate हो जाएंगे. इससे deviated particles को हम block कर सकते हैं और जो required velocity के particles हैं, they can set to move in a particular direction. और इन particles को further जहां पे भी target किया जाना चाहिए या जहां पे भी collect किया जाना चाहिए, जहां पे भी segregate करना चाहते हैं, वहां पे हम उनको collect कर सकते हैं. So that is the way the velocity selector works. Okay? So, here is a question for you now. The question says that a beam of electrons, it passes undeflected through a region with mutually perpendicular electric and magnetic field. So, definitely, the velocity of electrons must have been equal to E by B in that region. क्योंकि वहां पे इलेक्ट्रॉन अनडिफ्लेक्टेड पास हो रहे हैं थ्रू अ रीजन वेयर इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर टू ईच अदर. नाउ इन दिस रीजन इट इज सेड दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड इज स्विच्ड ऑफ व्हाइल द सेम मैग्नेटिक फील्ड इज मेंटेन्ड, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच ऑफ करने से इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स तो पार्टिकल पे लगना बंद हो जाएगी बट स्टिल मैग्नेटिक फील्ड फोर्स पार्टिकल पे लगती रहेगी. अब ये पूछा गया
that what kind of path would the particle take from the given options, that is a circular path, a parabolic path, a straight line path, and elliptical path. Which kind of path would particle still keep following after the electric field has been switched off? So what would be the answer according to you? Let us see in the comments. A particle ja raha hai undeviated. Undeviated hone ka matlab velocity vector, it is perpendicular to both electric field vector and velocity vector, it is perpendicular to magnetic field vector. At the same time, electric field and magnetic field vector, they were perpendicular to each other. Now, till when electric field vector was there, the particle was going undeviated, right? But what would happen if electric field vector is cut off, is switched off? Now, the only vector, only field available in the region is magnetic field. Sirf magnetic field hi wo field bacha region mein, jisko a particle experience karega. And we know the particle was moving perpendicular to the magnetic field. And now if a particle, if a charged particle is subjected perpendicular to a magnetic field, uniform magnetic field, then we know that the particle would be following a circular motion. So here is the representation for the whole theory that we have just discussed. The particle was going undeviated. Till when it was going undeviated, the magnetic field force and the electric field force, they must have been equal to each other. But when the electric field was cut off, only magnetic field force was there, the particle would start following in a circular motion due to the force, due to the magnetic field. So the answer to the question would be the particle would keep following the circular path. That is the option A would be the answer, right? So, magnetic field causes a force on the particle which is perpendicular to the velocity vector of the particle. That means the acceleration caused by the magnetic field is always perpendicular to the velocity vector. Or I can say कि acceleration का कोई भी component, acceleration कौन सी acceleration? When only magnetic field is there. The force caused by magnetic field causes to produce a acceleration जिसका कोई भी component velocity vector की direction में नहीं होता. जिसकी वजह से velocity vector की magnitude को आप change नहीं कर सकते just by using the magnetic field. Okay? Charged particle के velocity vector के magnitude को, मतलब speed को, आप change नहीं कर सकते just by using the magnetic field. For changing the speed of a particle, you need to have electric field in the region. Ab kuch aise apparatus, kuch aise karan jinme hame particle ko accelerate karna padta hai, kuch aisi functionalities are there jinme hame particle ko accelerate karna zaruri ho jata hai. Magnetic field mein hum particle ko accelerate nahi kar sakte. इलेक्ट्रिक फील्ड में, मैग्नेटिक फील्ड में हम पार्टिकल की स्पीड को चेंज नहीं कर सकते, एक्सेलरेट उसके मैग्नीट्यूड को नहीं कर सकते, बट इलेक्ट्रिक फील्ड में ये काम किया जा सकता है. इलेक्ट्रिक फील्ड में आप पार्टिकल की स्पीड को एक्सेलरेट कर सकते हो, लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर एक लिमिटेशन है. इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर क्या लिमिटेशन है पार्टिकल को एक्सेलरेट करने के लिए? इट वुड बी द केस कि इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर एक पार्टिकल को आप एक्सेलरेट करना चाहते हो, देन यू वुड नीड टू हैव द डिस्टेंस दैट अ पार्टिकल कैन फॉलो इन इलेक्ट्रिक फील्ड. जितना ज्यादा एक्सेलरेट करना चाहते हो, उतना ही ज्यादा बड़ा डिस्टेंस भी आपको पार्टिकल को मेंटेन करके देना होगा. दैट मींस अगर आप एक पार्टिकल को बहुत ज्यादा वेलोसिटी तक लेके जाना चाहते हो, बहुत ज्यादा एक्सेलरेट करना चाहते हो, तो आपको एक बहुत बड़ा अपरेटस डिजाइन करना पड़ेगा. बहुत ज्यादा डिस्टेंस आपको एक पार्टिकल को देना पड़ेगा सो दैट इट कैन एक्सेलरेट थ्रू दैट डिस्टेंस इन अ मैग्नेटिक फील्ड. और उतने बड़े डिस्टेंस पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड भी मेंटेन करके रखना पड़ेगा. दैट इज अ हाईली कॉस्टली केस, राइट? तो अब सिचुएशन ऐसी है कि मैं इलेक्ट्रिक फील्ड में पार्टिकल को एक्सेलरेट करना चाहता हूं, बिकॉज इलेक्ट्रिक फील्ड इज द ओनली चॉइस टू एक्सेलरेट द मैग्नीट्यूड ऑफ द वेलोसिटी ऑफ अ चार्ज पार्टिकल. लेकिन अपरेटस बहुत बड़े होते जा रहे हैं, बिकॉज डिस्टेंस मुझे बहुत बड़ा मेंटेन करना पड़ेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में एक्सेलरेट करने के लिए. कैन देयर बी अ वे कि मैं पार्टिकल को इस इलेक्ट्रिक फील्ड से अगेन एंड अगेन सेम डिस्टेंस के थ्रू अगेन एंड अगेन एक्सेलरेट करवा सकता?
उससे क्या होगा, उतने ही डिस्टेंस में से बार बार उस पार्टिकल को एक्सेलरेट करवाने से पार्टिकल एक्सेलरेट हो जाएगा। बट इस चीज को करने के लिए मुझे पार्टिकल को एक बार एक्सेलरेट होने के बाद वापस उस रीजन में लेके आना पड़ेगा, राइट? एक बार एक्सेलरेट करने के बाद वापस उस रीजन में लेके आना पड़ेगा, सो दैट आई कैन अगेन एक्सेलरेट द पार्टिकल। सो यू वुड बी अगेन एंड अगेन, राइट? यू वुड बी अगेन एंड अगेन इंट्रोड्यूसिंग द पार्टिकल इनटू द सेम रीजन ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड। अब इसका मतलब ये हुआ कि इलेक्ट्रिक फील्ड तो चलो एक्सेलरेट कर दिया, बट मुझे वापस उस पार्टिकल को घुमा के लेके आना। घुमाने में कौन उस्ताद है इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड में से? दैट इज द वर्क ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड की कुछ ऐसी सेटिंग करूं कि इलेक्ट्रिक फील्ड पार्टिकल को एक्सेलरेट करे और मैग्नेटिक फील्ड पार्टिकल को घुमा के वापस ले आए, राइट? तो इन द सेम कंस्ट्रेंट स्पेस आई कैन एक्सेलरेट द पार्टिकल टू मच हायर स्पीड्स। उस ही स्पेस का यूज करके बार बार मैं पार्टिकल को बहुत ज्यादा हायर स्पीड्स तक एक्सेलरेट कर सकता हूं। और इस थ्योरी पे जो डिवाइस बेस्ड है, दैट डिवाइस इज नोन एज साइक्लोट्रॉन। तो साइक्लोट्रॉन इज द डिवाइस विच कैन बी यूज्ड टू एक्सेलरेट द पार्टिकल टू मच हायर स्पीड्स बाय अगेन एंड अगेन एक्सेलरेटिंग इट थ्रू द सेम इलेक्ट्रिक फील्ड बाय द हेल्प ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। ओके, सो नाउ व्हाट इज द साइक्लोट्रॉन? सी, द साइक्लोट्रॉन वॉज डिवाइस्ड बाय टू साइंटिस्ट हियर, दैट इज लॉरेंस एंड लिविंगस्टन। व्हाट डिड दे डू? दे सेड दैट कि चार्ज पार्टिकल को आप दो डीज, इनको हम डीज बोलते हैं, दे आर एक्चुअली हॉलो मेटेलिक सेमी सर्कुलर कंटेनर्स, इनको हम शॉर्ट फॉर्म में डीज बोल देते हैं। दो डीज हैं, इन दो डीज के बीच में एक स्मॉल सेपरेशन मेंटेन करी जाती है और इन दो डीज को डिफरेंट पोटेंशियल पे रखा जाता है बाय यूजिंग एन एसी ऑसिलेटर। डिफरेंट पोटेंशियल पे, दैट मींस समटाइम्स यू कीप D1 at higher potential than D2 and D2 sometimes at higher potential than D1 by using an AC oscillator. तो इससे होगा ये कि जब AC oscillation आप use करोगे तो for half of the cycle of AC oscillation D1 would be at higher potential and for other half of the cycle D2 would be at the higher potential, क्योंकि AC oscillation में positive negative cycles, positive negative potentials, they keep on changing with the time. राइट? तो नाउ व्हाट वुड हैपन, आप इस सेटअप को, डीज के सेटअप को एक मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे। इस मैग्नेटिक फील्ड में होगा ये कि आप जब पार्टिकल को, एक चार्ज पार्टिकल को वेलोसिटी दोगे, लेट अस से फ्रॉम पॉइंट ए, नाउ ड्यू टू द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द रीजन दैट चार्ज पार्टिकल वुड स्टार्ट फॉलोइंग अ सर्कुलर पाथ अलोंग द डी, इनसाइड द डी। अब जैसे ही वो एक फर्स्ट, लेट अस कॉल इट एज D1, जैसे ही वो D1 डी की बाउंड्री पे पहुंचेगा, दैट पार्टिकल वुड एक्सपीरियंस एन इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स टूवर्ड्स द सेकेंड डी, D2, और इस स्पेस में वो पार्टिकल एक्सेलरेट होगा। जैसे ही वो पार्टिकल सेकेंड डी स्पेस में पहुंचेगा, उस जगह पे जाके वो पार्टिकल दोबारा सर्कुलर मोशन करना शुरू कर देगा जस्ट बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फील्ड अवेलेबल देयर। जैसे ही वो पार्टिकल D2 की बाउंड्री पे पहुंचा, नाउ द एसी ऑसिलेटर वुड हैव रिवर्स द पोलैरिटीज, D2 वुड बी एट हायर पोटेंशियल, D1 वुड बी एट लोअर पोटेंशियल, सो इलेक्ट्रिक फील्ड वुड बी फ्रॉम D2 टुवर्ड्स D1, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से पार्टिकल वुड अगेन एक्सेलरेट टुवर्ड्स द D1, और जैसे ही पार्टिकल D1 में एंटर करेगा, इट वुड स्टार्ट फॉलोइंग द सेम सर्कुलर पाथ एंड वुड रीच द बाउंड्री ऑफ D1, और D1 पे, बाउंड्री पे अगेन द पोलैरिटीज वुड हैव रिवर्स्ड। हम इस तरह से ऐसी ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी सेट करेंगे कि जैसे ही पार्टिकल D1 की बाउंड्री पे पहुंचेगा, पोलैरिटीज रिवर्स हो चुकी होंगी एंड पार्टिकल वुड अगेन एक्सेलरेट टुवर्ड्स D2, एंड इनसाइड D2 अगेन द पार्टिकल वुड फॉलो सर्कुलर पाथ। तो एक तरह से हो क्या रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड बार बार एक्सेलरेट कर रहा है उसी स्पेस में पार्टिकल को, व्हाइल द मैग्नेटिक फील्ड इज अगेन एंड अगेन ब्रिंगिंग द पार्टिकल बैक इनटू दैट रीजन फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड टू एक्सेलरेट द मैग्नीट्यूड ऑफ द पार्टिकल, राइट? तो इस तरह से
सेम कंस्ट्रेंट स्पेस का यूज करते हुए इलेक्ट्रिक फील्ड का, हम पार्टिकल को बहुत हायर वेलोसिटीज तक पार्टिकल को हम एक्सेलरेट कर सकते हैं जस्ट बाय पुटिंग द पार्टिकल इनटू सर्कुलर मोशन थ्रू द डीज बाय यूजिंग मैग्नेटिक फील्ड, राइट? तो वंस द डिजायर्ड वेलोसिटी इज अचीव, द पार्टिकल कैन बी टेकन थ्रू आउट, टेकन आउट ऑफ द डी सेटअप एंड कैन बी बम्बार्डेड अप टू द टारगेट एलिमेंट. श्योर. अब इस केस में एडवांटेजेस किस किस चीज की हुई हमें? पहले तो हमें यह समझ में आना चाहिए कि जैसे ही यहां पे आपने एक फील्ड बी लगाया, द पार्टिकल वॉज हैविंग द मास सपोज एम, द पार्टिकल वुड बी हैविंग द फ्रीक्वेंसी गिवन बाय क्यू बी अपॉन टू पाई एम. इस फ्रीक्वेंसी का मतलब समझिए, आप वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज करते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं ड्यू टू द इलेक्ट्रिक फील्ड, स्टिल दिस फ्रीक्वेंसी वुड रिमेन सेम, क्योंकि ये फ्रीक्वेंसी वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड पर डिपेंड ही नहीं करती, राइट? और वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड की वजह से जो मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, बढ़ रहा है, ये फ्रीक्वेंसी पे कोई असर पड़ नहीं रहा. तो अगर आप इस फ्रीक्वेंसी के इक्वल एसी ऑसिलेटर की फ्रीक्वेंसी सेट कर देंगे, तो एसी ऑसिलेटर, लेट अस से इफ दिस फ्रीक्वेंसी कम्स आउट इक्वल टू सम, फॉर सम एग्जांपल, सम 100 हर्ट्ज, and it would be much more than that in usual cases. So in that case, AC oscillator would be tuned such that कि जैसे ही particle boundary पे पहुंचेगा, AC oscillator polarity reverse कर देगा. जैसे ही particle दूसरी DK oscillator boundary पे पहुंचेगा, oscillator फिर से polarity reverse कर देगा. तो ये advantage है इस setup की कि हम AC oscillator की frequency ऐसी फ्रीक्वेंसी पे सेट कर सकते हैं जो कि टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही, वेलोसिटी के साथ चेंज नहीं हो रही. ओके. एंड यूजिंग दैट फ्रीक्वेंसी वी कैन अगेन एंड अगेन यूज द सेम सेटअप, यूजिंग द सेम मैग्नेटिक फील्ड वी कैन अगेन एंड अगेन इंट्रोड्यूस द पार्टिकल थ्रू द इलेक्ट्रिक फील्ड रीजन, जहां पे उस पार्टिकल को एक्सेलरेट किया जा सकता है. जस्ट बिकॉज एसी ऑसिलेटर एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ द पार्टिकल डूइंग द सर्कुलर मोशन, दे आर इन ट्यून विद ईच अदर. दिस इज द प्रिंसिपल दैट वी आर यूजिंग इन दिस सेटअप. So, once that required speed is achieved, the particle can be bombarded on the target here, right? On the target. So, what is the maximum speed that can be achieved by the particle? That maximum speed is nothing but RQB upon M, R subscript D, which gives us the radius of the D. That is the maximum speed that can be achieved by the particle through the cyclotron. और अगर ये मैक्सिमम स्पीड है जो पार्टिकल अचीव कर सकता है, देन व्हाट इज द मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी दैट कैन बी अचीव्ड बाय द पार्टिकल? बिकॉज अल्टीमेटली हमारा पर्पस क्या है इस डिवाइस को यूज करने का? टू इंक्रीज द स्पीड ऑफ द पार्टिकल. इफ वी कैन इंक्रीज द स्पीड ऑफ द पार्टिकल, दैट मीन्स वी आर इंक्रीजिंग द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल, एंड काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल कैन बी इंक्रीज्ड अप टू दिस मैक्सिमम वैल्यू, दैट इज क्यू स्क्वायर आर स्क्वायर बी स्क्वायर अपॉन 2m, विच इज नथिंग बट हाफ ऑफ m V max square. Okay, here is the value of V max. Now, cyclotron frequency, जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले ये discuss किया, cyclotron frequency would remain fixed irrespective of what is the magnitude of velocity. Sure? Now, what are the uses of the cyclotron? Cyclotron can be used wherever we need to bombard the particle to a target with the required speed. अब इंडस्ट्रियल यूजेस बहुत सारे इस पर्पज के यूजेस हैं, वेयर वी नीड टू बम्बार्ड द पार्टिकल ऑन सम टारगेट. लाइक इफ वी नीड टू कैरी आउट सम न्यूक्लियर रिएक्शंस, द पार्टिकल नीड्स टू बी बम्बार्डेड टूवर्ड्स द हैवी न्यूक्लियर, उसके लिए भी हमें पार्टिकल को, चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करना पड़ेगा. इफ वी नीड टू इंसर्ट सम आयंस इन अ सॉलिड, ओके, टू क्रॉस द लैटिस ऑफ सॉलिड, हमें उस सॉलिड पार्ट, तो सॉलिड में आयंस को इंसर्ट करने के लिए भी पहले आयंस को एक्सेलरेट करना पड़ेगा. अगेन फॉर दैट वी नीड टू यूज साइक्लोट्रॉन. फॉर कॉजिंग सम रेडियो एक्टिव डिके टू मेक द न्यूक्लियर अनस्टेबल, वी नीड टू इंट्रोड्यूस सम चार्ज्ड पॉजिटिव पार्टिकल्स इनटू द न्यूक्लियर. फॉर दैट ऑल्सो वी नीड टू यूज द साइक्लोट्रॉन टू इंट्रोड्यूस द चार्ज पार्टिकल्स एट मच हायर स्पीड इनटू द न्यूक्लियर टू मेक देम अनस्टेबल टू कैरी आउट रेडियो एक्टिव डिके. एंड समटाइम for the treatment of cancer also, we need to bombard the tissues of the cancer cells by some charged particles. For that also, we use the cyclotron. Okay?
So that was the case. What are the uses of cyclotron? Now, what are the limitations of the cyclotron? Cyclotron can only be used to accelerate the charged particles. Neutral particles like neutrons, they cannot be accelerated using the cyclotron. Kyunki neutron jaise particle jo ke charged hi nahi hai, they won't be deviated, they won't be responding to any magnetic field or electric field forces, right? Aur dusra, jo cyclotron hai, it cannot be used to accelerate small particle like electron. Ab iska kya karan hai? Electrons being very small, the acceleration of the electrons would be of much higher value. Kyunki aapne force to utni hi lagai, QE. But mass bahut chota hone ki wajah se electron jaise particles ki acceleration bahut zyada rehti hai. Aur jiski wajah se velocity bahut higher achieve kar lete hain electrons. Higher velocity achieve hone ki wajah se relativistic masses of the electrons come into play. That means jaise jaise particle ki speed change hogi, particle ka mass bhi change hona shuru ho jayega. Ab effective mass jaise hi particle ka change hoga, the frequency which was nothing but qb upon 2 pi m, this frequency starts changing. Jaise hi particle ka mass change hoga, particle ki motion ki frequency bhi change hona shuru ho jayegi. Now to be in tune with that frequency, you have to design an AC oscillator which would be changing its frequency so that पोलैरिटी डीज की प्रॉपर टाइम पे रिवर्स करी जा सके, पोलैरिटीज डीज की प्रॉपर टाइम पे चेंज करी जा सके. और इस कारण से, बिकॉज आप ऐसा एसी ऑसिलेटर क्रिएट करना बहुत ही मुश्किल पर्पस है, इस कारण की वजह से हम इलेक्ट्रॉन्स को यूजली साइक्लोट्रॉन पे साइक्लोट्रॉन के साथ एक्सेलरेट नहीं कर सकते, जस्ट बिकॉज ऑफ द मासेस दैट चेंज विद टाइम ऑफ दीज पार्टिकल्स. ओके, सो दोज आर द limitation of cyclotron. So I hope this session you would have liked a lot. So please put your like and subscribe the channel so that you won't miss any further notifications for any content on this channel. And do share with your friends so that they can also benefit from the content that is being shared on this channel. Thank you.